नाजरिन इकराम अलमेक उर्दू टीचर में आपको खुश हमदीद कहते हैं और एक नए लेक्चर के साथ मैं शरीफ चतराली आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज के मुख्तसर से लेक्चर में हम बात करेंगे किरदार के हवाले से आ, इसके मानी हम जानने की कोशिश करेंगे इसकी अहमियत हम जानने की कोशिश करेंगे और इसके साथ साथ किरदार की जो अकसाम है उस पर भी मुख्तर सी रोशनी डालेंगे तो आगाज़ करते हैं किरदार के मानी के हवाले से बात करके इसके जो लफ्स हैं किरदार का जो लफ्स ये हमने अंग्रेजी से लिया है अंग्रेज़ी में इसके लिए करेक्टर के अल्फाज मुश्तम हैं और ये करेक्टर के जो अल्फाज हैं ये यूनानी ज़बान से लिए गए हैं और बेसिकली कहा जाता है नुकादों के मुताबिक के करेक्टर का जो बेसिक मीनिंग बनता है वो जब सिक्के पे मोहर जो लगाया जाता है उस मोहर का जो कलर होता है उसको करैक्टर के नाम से याद किया जाता था या मुस्तमिल था और उर्दू में जब हम करेक्टर की बात करें तो किरदार की बात करें तो मानों में ये लफ्स मस्तमिल हैं जैसा किरदार अखलाक के मानों में इस्तेमाल होता है मिसाल के तौर पर फलान बंद का किरदार अच्छा है या किरदार बुरा है और किरदार जो है रोल के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है कि इस काम में आपका क्या किरदार है आपके क्या रोल है और तहजीब के मानों में इस्तेमाल होता है मुख्तलिफ़ मानों में इसको इस्तेमाल किया जाता है लेकिन चूँकि हम बात कर रहे हैं अदब की बात कर रहे हैं अफसाने की बात हो रही है। तो हम उस किरदारत करेंगे जो अफसानवी अदब में हम इस्तेमाल करते हैं तो अफसानवी अदब में या उर्दू अदब में उन चीज़ों को उन इंसानों को या दीगर मखलूक को हम किरदार के नाम से याद करते हैं जिनके गर्द अफसाने की कहानी घूमती है तो सिर्फ़ अफसाना नहीं है नावल भी इसमें ज़ुमर में आता है दास्तान भी आता है फिल्म भी आता है ड्रामा भी आता है लेकिन चूँकि हम आ, अफसाने की बात कर रहे हैं अफसाने के अजाय तरकीबी की बात कर रहे हैं तो हम अफसाने के किरदार को सामने रख कर बात करेंगे तो अफसाने में जितने भी लोग होते हैं और जिनके गिरद पूरी कहानी घूमती है उनको हम किरदार कहते हैं और इनको यानी इसी जो महारत होती है या जो हुनर होता है इसको हम किरदार निगारी के नाम से याद करते हैं तो जिस तरह मैंने बताया कि किरदार जो है वो इंसान हैं जिनके गर्द कहानी घूमती है लेकिन ये ये चीज़ याद रखें कि किरदार जो है वो इंसान के अलावा भी दीगर मखलूक़ा भी हो सकती हैं जैसा कि मुंशी प्रेमचंद अपने बाज़ी अफसानों में इंसान के अलावा भी दीगर चीज़ों को किरदार बना के पेश किया है जैसे दो बैलों की कहानी उसने अफसाने की सूरत में हमारे सामने पेश किया है जिसमें दो बेल होते हैं और इंसान की मोहब्बत को वो फील करते हैं समझते हैं समझते हैं और उनको जहाँ भी भेज जाता है वो बेचैन हो जाते हैं और वापस उसी घर में आते हैं जहाँ पे उनका मालिक मुफ़ीम था तो ये दो बेल जो हैं ये भी किरदारों में आ जाते हैं और पुराना जो हमारा जो अफसानवी अदब है जिसमें दास्तानों की भरमार थी दास्तान ज़्यादा लिखे जाते थे तो उसमें सिर्फ इंसान नहीं होते थे दास्तानों में तो फितरत अनासर किरदार के तौर पर पेश किए जाते हैं, जैसे परियों को जैसे जिनों को जैसे अजदहों को जैसे बलाओं को तो अब जाहिर है उनके गिरद जब कहानी घूमती है तो वो भी किरदार हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि इंसान या दीगर मखलूक़ जिनके गर्द कहानी घूमती है जिनकी कहानी बयान की जाती है वो किरदार हैं और किरदार निगारी या किरदार की अहमियत की बात करें तो कहानी में किरदार के बग़ैर तो कहानी आगे बढ़ ही नहीं सकती और कहानी को वजूद दी ही नहीं जा सकती जब तक उसमें किरदार शामिल ना हो किसी न किसी चीज़ की कहानी तो बतानी होती है और यूँ हम कह सकते हैं कि किरदार और कहानी जो है लाजिम मलजूम है एक दूसरे के बग़ैर ये आगे नहीं बढ़ सकते किरदार के बगैर कहानी नहीं हो सकती और अगर हम अफसाना लिख रहे हैं तो फिर आ, कहानी के बग़ैर किरदार का कोई रोल नहीं है किरदार की कोई अहमियत नहीं है और दूसरी बात यह है कि किरदार निगारी एक अहम फन है एक हुनर है और बहुत से अफसाने ऐसे होते हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ किरदार की वजह से मशहूर हो जाते हैं जिस तरह हम फिल्में देखते हैं या ड्रामे देखते हैं उसमें भी किरदार होते हैं तो ज़्यादातर जो कहानियाँ यानी ड्रामे होते हैं फिल्में होते हैं वो तो किरदार ही की कि वजह से मशहूर हो जाते हैं अगर उसमें किरदार ना हो या किरदार जो है बहुत ही फजूल कस्म का हो तो उन कहाँ उन फिल्मों को कोई नहीं देखता ना ही उन ड्रामों को तोज् दी जाती है उनमें भी किरदार में अगर जान हो किरदार अगर जानदार हो जो डायलाग उसको दिया जाए उसको वो दिल से अदा करें उसमें रियलिटी शो हो वो लोगों को मुतासर करें तो फिर उन ड्रामों या फिल्मों को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है तो मुख्तर ये है कि किरदार जो हैं कहानी के साथ साथ किसी भी अफसाने को दिलचस्प बनाने के लिए बहुत अहम किरदार अदा करते हैं और बहुत से जो हमारे उर्दू के अफसान नगार हैं जिन्होंने बहुत से अफसाने लिखे हैं तो उनमें जो किरदार निगारी उन्होंने की है जो किरदार पेश किए हैं वो यादगार किरदार बन जाते हैं और बहुत से लोग उन किरदारों की वजह से ही अफसानों को याद रखते हैं और किरदारों ही की वजह से जो कहानी होती है वो दिलचस्प होती है या गैर दिलचस्प हो सकती है और एक किरदार और हकीकी ज़िंदगी की हम बात करें तो वैसे जानते हैं हम के जो अफसाने में जो किरदार होते हैं वो हकीकी ज़िंदगी की अक्का करते हैं और एक अफसानेगार की कोशिश होती है कि वो इंसानों को जब अफसाने में पेश करे तो ऐसे अंदाज में पेश करे कि उसमें रियलिटी शो हो जाए वो हकीकत के करीब हूँ वैसे दास्तान में तो इस बात का ख्याल नहीं रखा जाता दास्तान में तो एक दास्तानवी कहानी होती है जिसमें दास्तानगों के पास ऑप्शन होता है कि वो रियलिटी शो ना करे हकीकत पसंदी का मुजाहरा ना भी करें तो उसका दास्तान चल जाता है आगे बढ़ जाता है लेकिन ना अफसाने में ऐसा नहीं होता अफसाने में कोशिश की जाती है कि उसमें रियलिटी शो हो उसमें जो है आ, जो किरदार होते हैं वो हकीकत के करीब तर हों लेकिन फिर भी याद रखें इस बात को कि बहुत से जो महिकीन हैं वो इस बात को सामने लाते हैं कि असल इंसान और जो अफसाने में जो किरदार होता है वो चाहे जितना भी हकीकत ज़िंदगी के, के करीब हो वो उसमें जितनी भी हकीकत निगारी हो फिर भी इन दोनों में फ़र्क ज़रूर होता है मुराद ये है कि जितनी भी हम कोशिश करें हम जो रियल लाइफ के जो किरदार हैं यानी हम इंसान हैं उनको मुकम्मल तौर पे कामिलियत के साथ जो है अफसाने का किरदार नहीं बना सकते उसमें कोई ना कोई डिफरेंट ज़रूर होता है और अक्सर आपने देखा होगा कि जो फ़िल्मों में ड्रामों में या कहानियों में जो किरदार पेश किए जाते हैं उसमें या तो उनको बिल्कुल दुरुस्त करके पेश किया जाता है या उनको गलत करके पेश किया जाता है जो जालिम होते हैं अक्सर आखिर तक जालिम रहते हैं और जो मज़लूम होते हैं वो आखिर तक मज़लूम रहते हैं बहुत कम ऐसा होता है कि उनमें कोई तब्दीली आ जाए और इसके मुकाबले में जो रियलिटी रियलिटी में है उसमें ालम जो है वो अक्सर ऐसा होता है कि हमेशा के लिए ालम नहीं होता इंसान जो है तोबा करने में चंद लम्हों की ज़रूरत होती है वो एकदम राह रास्त आ जाता है और कुछ ना कुछ उसमें रहम का अंसर ज़रूर पाया जाता है तो कहने का मतलब ये है कि जो रियल इंसान है और किसी ड्रामे या किसी अफसाने के जो किरदार होते हैं ये इंतहाई ममासलत के बावजूद भी इनमें फ़र्क ज़रूर होता है एक बात है और दूसरी बात यह है कि जो आ, कहानी निगार होता है अफसाना निगार होता है जो तख्लीक निगार होता है वो अपने करेक्टर की सूरत में अपने आ, जो तख्लीकर्दा अदब है उसमें मौजूद होता है यह हो नहीं सकता कि मुसनफ़ जो है अपनी सोच के मुताबिक अपने किरदार के अंदर मौजूद ना हो वो जिस तरह का सोच वो रखता है उसी के मुताबिक उसके किरदार होते हैं और हम किरदारों को देखकर ही वो जो मुसनफ़ है जो क्रिएटर है तखलीक निगार है, उसकी ज़हनीत को समझ जाते हैं और उनके जो नफ्सात हैं उन तक रसाई हासिल करने की हम कोशिश करते हैं आगे बढ़ते हैं और जब हम बात करते हैं किरदारों के अकसाम के हवाले से तो मुख्तफ तरीक़ों से मुख्तलिफ चीज़ों को सामने रख कर किरदारों की तकसीम की जाती है मिसाल के तौर पर अगर जिन्स को सामने रखकर किरदारों के अकसाम की बात करें तो मर्द किरदार अलग होते हैं और ख़वातीन किरदार अलग होते हैं और अगर उनके रोल को देखकर उनकी कारकर्दगी को देखकर अगर किरदारों को मुख्तलफ अकसाम में तकसीम करें तो इसमें हमारे पास मरकज़ी किरदार होता है यानी जिन्होंने अच्छा रोल प्ले करता है जो कहानी में गालिब रहता है जिसके बारे में सबसे ज़्यादा बातें होती हैं वो मरकजी किरदार है और फिर सानवी किरदार है और सानवी मरकजी किरदार भी होता है और अगर पेशे को सामने रखकर हम किरदारों की मुख्तल अकसाम बयान करें तो वो अलग हो जाते हैं वकील किरदार होगा डॉक्टर किरदार होगा वगैरह वगैरह और माशी हालत को भी सामने रखकर हम किरदारों को मुख्तलिफ मख्तलिफ में तकसीम करते हैं जैसे जागीरदार किरदार है जैसे मज़दूर करदार गरीब किरदार है जैसे मतवाजन किरदार है और तो मुख्तलिफ ये किरदारों की अकसाम होती हैं जब हम माशी हालत को सामने रखकर किरदारों की दर्जाबंदी करें या इनको तकसीम करें और इसके अलावा हम जो है आ, उनके अमल को भी सामने रख कर किरदारों को मुख्तफ अकसा में तकसीम कर सकते हैं जैसे कोई किरदार अगर बहुत ज़्यादा तब्दील हो रहा हो बार बार उसमें तब्दीली आ रही है तो उसका हम किरदार कहते हैं और जिन किरदारों में तब्दीली नहीं आती उनको हम जामिद किरदार कहते हैं तो ये मुख्तलिफ़ अकसाम होती हैं किरदारों की जिनको हम मुख्तलिफ कैटेगरीज़ में तकसीम कर सकते हैं इसके अलावा भी मुख्तलिफ़ चीज़ों को सामने रखकर किरदारों को मुख्तलिफ अकसाम तकसीम की जा सकती है तो ये था हमारा आज का लेक्चर मुझे उम्मीद है कि कोई ना कोई नई चीज़ आपको सीखने को मिली होगी अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है कुछ ना कुछ आपने सीखा है तो बर करम लाइक ज़रूर कीजिए और फीडबैक आपके जो होते हैं ना आप जो कमेंट्स करते हैं या अपने ख्याल का इजहार करते हैं तो उससे हमें अपनी कारकर्दगी का पता चलता है अच्छा लगता है तो कमेंट्स भी किया करें और बताया भी करें जहाँ कोई आपको ख़ामी नज़र आती है तो उसके बारे में बताया करें ताकि एज़ ए तलब इम तलबिल की हसीियत से उन ख़ामियों को दूर की जा सके बहुत शुक्रिया जी अल्लाह हाफिज़